बधाई सेना की महिमा करिए। बड़ी कृपा वहां देख लो, ये तो मान को आया है। और सीताराम जी पंचारिया मियाँ कोराला ठाकर कौन जी पूछता रे महाराज क्यों गोता खवे हटे क्या ठाकरा माने थे। मैं कहता एक पूरी स्टोरी बताओ ताकि मैं जन्म कथा बनाऊं। और कहो एक बार फिर बैठी दुख दे राजा ने कौन ये ले जाओ।